हेलो एवरीवन। तो आज की इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक पीसी बिल्ड, वो भी 50,000 के अंदर मतलब 50,000 के अंदर ना। वैसा पीसी कोई नहीं देने वाला। मतलब प्रोसेसर वगैरह भी सब राइजन वगैरह के एकदम मैंने चुन के सारी चीज़ें आपके लिए ढूंढ के निकाली है। तो अब आपको बोर नहीं करता हूँ, तो फटाफट इंट्रो देखो, उसके बाद चलते हैं वीडियो में आगे। तो जो आज की हमारी पहली चीज़ है वो है प्रोसेसर। तो प्रोसेसर तो मतलब मेरे को इतना टाइम लग गया ढूंढने में। तो जो हमारा प्रोसेसर वो तो आपने स्क्रीन पे देख ही लिया होगा। तो ये एक राइजन का प्रोसेसर है और ये Zen 2 आर्किटेक्चर पे बना हुआ एक हाई परफॉर्मेंस और लेस पावर कंज्यूमिंग प्रोसेसर है। और इसमें बहुत ज़्यादा मतलब आपको 6 कोर्स मिलेंगे एंड हाई क्लॉक स्पीड। बाकी तो आप समझ ही सकते हो AMD के राइजन वाली सीरीज़ क्या भयंकर तोड़ू फोड़ू एकदम स्पेशली गेमिंग के लिए बनाई जाती है। और हमको तो पीसी भी ऐसा ही चाहिए जो गेमिंग के लिए हो। तो अब चलते हैं नेक्स्ट वाली चीज़ पे। तो अब जो बात आती है हमारे मदरबोर्ड की, तो मतलब ना मदरबोर्ड तो इतना स्पेशल है बिकॉज ये सेकेंड एंड थर्ड जनरेशन राइजन सीरीज़ के लिए ही बनाया गया है। मतलब कि स्पेशली जो प्रोसेसर हम इसमें यूज़ करें अपने पीसी बिल्ड में, उसके लिए स्पेशली ये मदरबोर्ड बनाया गया है। और इसमें आपको दो मतलब HDMI आउटपुट भी मिल जाएगा, 2 रैम के DDR4 स्लॉट्स भी मिल जाएंगे और 4 USB 3.0 के स्लॉट्स भी मिल जाएंगे। और बाकी सारी की ज़रूरत की चीज़ें जो हम इस पीसी में यूज़ करने वाले हैं। और बहुत ज़्यादा बढ़िया वाला मदरबोर्ड है और आपको तो पता ही स्पेशली सेकेंड एंड थर्ड जनरेशन के लिए बनाया गया है। तो बहुत ज़्यादा काम की चीज़ हो गई है हमारे लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट वाली चीज़ पे। तो जो हम रैम यूज़ कर रहे हैं वो तो आपने स्क्रीन पे देखी लोगी कौन सी वाली रैम है। मैं एक्चुअली नाम भूल गया हूँ। और ये वाली जो हमारी रैम है मतलब ये एकदम 1080p रिजोल्यूशन तक ना सारी मतलब मॉडर्न गेम्स आराम से चला देगी बिना किसी को हैंग करे। और आप इसमें ना मीडियम वीडियो एडिटिंग वगैरह भी कर सकते हैं और 4K की भी मतलब छोटी छोटी क्लिप्स कर सकते हैं। एंड डे टू डे टास्क में तो कोई भी दिक्कत नहीं देने वाली है। बहुत ज़्यादा बढ़िया वाली रैम है। और रैम के बारे में तो ज़्यादा आपको क्या ही बताऊँ। तो अब चलते हैं नेक्स्ट वाली चीज़ पे। तो जो हमारी स्टोरेज के लिए जो मतलब ना एक सॉलिड स्टेट ड्राइव ना मैं सब लोगों को रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि मतलब ये ना जितनी भी HDD आती है उन सबसे एकदम फास्ट होती है। और ये जो हमने इसमें जो स्टोरेज के लिए जो भी SSD यूज़ करी है वो ऐप लोडिंग टाइम को भी उसमें मतलब उसके रिव्यू में लिखा हुआ है कि ऐप लोडिंग टाइम को भी रिड्यूस करेगी। तो स्टोरेज भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है और SSD तो HDD से फास्टर आती है, आपको भी पता है जैसे। अब चलते हैं नेक्स्ट वाली चीज़ पे। तो आप लोगों को तो पता ही होगा एक ग्राफिक कार्ड मतलब गेमिंग के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है। और जो ये वाला जो मैंने मतलब ग्राफिक कार्ड आप लोगों को जो मैं रिकमेंड कर रहा हूँ, ये ग्राफिक कार्ड पे मतलब आप हाई टू मीडियम सेटिंग पे 60 FPS के साथ एकदम बिना घबराए आराम से सारी मॉडर्न गेम्स चला सकते हो। अब सोचो मतलब आपको 60 FPS पे मिल रही है और क्या चाहिए। एंड मतलब नॉर्मल वीडियो एडिटिंग में थोड़ी सी मतलब मीडियम वीडियो एडिटिंग समझ जाओ अब आप, वो भी आप इसमें बहुत अच्छे से कर सकते हो। और गेमिंग के लिए तो भाई बेस्ट है 50,000 के अंदर, है ना। ओके चलते हैं आप नेक्स्ट वाली चीज़ पे। तो जो ये वाला पावर सप्लाई है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, मैंने ये वाला इसलिए रिकमेंड करा है बिकॉज ना सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी चीज़ ना यही वाला मतलब जैसे ही मैंने इसकी सारी स्पेसिफिकेशंस पढ़ी मैंने सोचा सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी चीज़ यही है। तो मैंने ये वाला फटाक से एकदम सिलेक्ट कर लिया आप लोगों के लिए। बहुत ज़्यादा अच्छा वाला पावर सप्लाई, तो यू कैन ट्रस्ट ऑन दिस पावर सप्लाई। ओके चलते हैं नेक्स्ट वाली चीज़ पे। तो जो कैबिनेट जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है मतलब ये वाले कैबिनेट में आपको सोचो क्या ही नहीं मिलता। आर्क्लिक साइड पैनल्स आपको मिल रहे हैं, LED स्ट्रिप्स मिल रही वो भी RGB। और सोचो मतलब 13 लाइटनिंग मोड्स आपको मिल रहे हैं साथ में। एंड एक 120 mm का ब्लैक कलर का एक फ़ैन भी इंक्लूडेड है इसमें, जो कि हवा आपसे मतलब पूरा एग्जॉस्ट का काम करेगा और ठंडा रखेगा आपके मतलब पीसी के अंदर जितनी भी सारी चीज़ें हैं। तो यहीं पे अपने सारे कंपोनेंट्स ख़त्म होते हैं और आप मतलब ना जोड़ लो कुछ 51,000 के अराउंड सारी चीज़ें पड़ गई है। तो अब सोचो मतलब कि आपको 50,000 में इतनी अच्छी चीज़ें मिल चुकी है तो आप ट्रस्ट तो कर ही सकते हैं। तो अब यहीं पे इस वीडियो को मतलब ख़त्म इसके